घरे घरे थंडा काश रोगी मेडिकल रे लागिछि धाड़ी पागरे परिवर्तन सह एबे थंडा काशरे आक्रांतक संख्या बढ़ी चली घरे घरे एकाधिक रोगी मेडिकल रे चिकित्सा पाई लागिछि धाड़ी मार्च मास आरंभरू ए पर्यंत कटक सिटी हॉस्पिटल रे 1500 रु अधिक रोगी थंडा और काशरे आक्रांत होई चिकित्सा पाई आछंती। केवल गोटे दिन में पाखापाखि 40 रु अधिक रोगी कटक सिटी हॉस्पिटल को आछंती। वर्तमान जहाकू थंडा काश हेउछि पाखापाखि 2 रु 3 सप्ताह पर्यंत छाड़ू नाही। या सहित तंटी दरज भी हेउछि बोली हॉस्पिटल को आसीथिबा रोगी कहिसंती। दीर्घ दिन हो गला सार को देखे डॉक्टर साहब कहते धीरे धीरे भल हो धीरे धीरे हो कहते रोगी तो बहुत बढ़ी जाते डेली तो बढ़ी जाती समस्त काश श्वास रोगी बेसी समस्या बेसी ना ट्रिटमेंट भल हो सर ट्रिटमेंट ठीक कर मेडिसिन से चेक चेक ठीक कर भल करदे यार निजर असुविधा निजक भोगी दे सार तो ट्रिटमेंट कर बाकी तो ठाकुर सब अच्छे ना निज टाइम टू टाइम मेडिसिन नेवा कर सब आम उपर अच्छे ना गोटे सप्ताह थंडा जाऊन एकदम पूरा थंडा एकदम खास बहुत रोचे एकदम पूरा एकदम और सब देहटा मैंने दुर्बलता लगुच एकदम पूरा दुर्बलता लगुच एकदम जिते थर आम औषध खाइला से कमुने थंडा सब बेड़े बेड़े रोचे ये सप्ताह है कि थंडाटा से रोगटा चारिया समस्त 90% लोक थंडा रुए सिटी मेडिकल जिते बड़े आइला भिड़ रोचे और प्रबल देखला बेड़ा मोर थंडाटा कमुने बिल्कुल। हठात थंडा काश रोगी संख्या बढ़िबा घटना को नहीं डाक्तर कहते वर्तमान राज्य में ग्रीष्म प्रवाह जारी रही तेणु अधिकांश लोक थंडा पानी कोल्ड ड्रिंक्स पीवा सह एसी रे रहउछन्ते फल अधिक अधिक लोक एही थंडा काशरे आक्रांत होउछन्ते तेणु जो माने आक्रांत होउछन्ते से माने तत्क्षणात आसी डाक्तरक सह परामर्श करी औषध खांतु एवं एसी रे न रहिबा पई स्वास्थ्य विशेषज्ञ परामर्श भी दैछन्ते। प्रतिकार होची मेन होची ठंडा जिनस को अवॉइड करिवो एसी को अवॉइड करिवो कोल्ड ड्रिंक्स अवॉइड करिवो दही खट्टा सॉस एगुरा को अवॉइड करिवो ता छड़ा जार तंटी बरथा होची आगे होची लुण पानी गार्गलिंग राति रे दिन रे दिन को दिथर लुण पानी गार्गलिंग करिवे। बदलुवा पाणीपाग को नहीं निजे जगी रखी चलवा सह स्वास्थ्य प्रति सचेतन होगा आवश्यक रही। कटकरू कैमरा पर्सन रंजन मल्लिक कालीचरण रंजित को रिपोर्ट कनक न्यूज।